नमस्कार दोस्तों, आज का सवाल प्रदीप चौहान जी का। स्टूडियो मास्टर XJA 2600 मॉडल एम्पलीफायर में कितने वाट आउटपुट है, इसका रिप्लाई एक वीडियो बना देते हैं और इसकी रिव्यू भी हम लोग कर लेंगे। स्टूडियो मास्टर XJA 2600 आपके सामने आप देख सकते हैं, ये वाला है XJA 2600 और पावर एम्पलीफायर है, ये स्टेरियो पावर एम्पलीफायर। और चलिए इसके बारे में हम लोग रिव्यू पे दिखाते हैं क्या है इसके पीछे। यह बैक पैनल उसकी, आप देख सकते हैं यहाँ बैक पैनल। तो स्टूडियो मास्टर की बैक पैनल ओवरऑल सेम है, आप देख सकते हैं। थोड़ा थोड़ा हम लोग बात करेंगे उसके ऊपर। तो पहले इसमें जो मेन चीज़ है XJ मॉडल पे, वो आपको दिख रही होगी, ये LCD डिस्प्ले। तो ये क्या है, इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं पहले। इसमें आपको AC इनपुट दिखा रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे 250 वोल्ट AC मेन सप्लाई। कितना वोल्टेज है यहाँ पे दिखाएगा, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। जो कि क्योंकि देखिए वोल्टेज अगर स्टेबल नहीं रहेगा तो आपकी एम्पलीफायर की आउटपुट अच्छी नहीं आएगी। सेकेंड चीज़ जो है, चैनल आउटपुट लेवल यहाँ पे दिखा देता है, लेफ्ट राइट चैनल का क्या आउटपुट लेवल है, साउंड लेवल। और उसके बाद आपको फैन की स्पीड दिखा रहा है, कितना स्पीड पे फैन घूम रहा है। अगर आपको लोड ज़्यादा हो रहा होगा तो हो सकता है कि फैन अगर ज़्यादा गर्म हो रहा है तो फैन का स्पीड बढ़ता जाएगा। और यहाँ पे हीट सिंकिंग टेम्परेचर भी दी गई, तो मतलब बहुत अच्छी एक तरह से आप बोल सकते हो कि आपको आपकी जो ये आपकी माँ है LCD, आपको पता चल जाएगा कि आपकी क्या क्या प्रॉब्लम है। जो मेन चीज़ मॉनिटरिंग करने के लिए इसके सामने दे दिया है, बहुत अच्छी चीज़ है। बहुत कम एम्पलीफायर में ये आपको मिलेगी, तो बहुत अच्छा है। स्टूडियो मास्टर का एम्पलीफायर भी अच्छा रहता है। तो अब चलते हैं इसकी बैक पैनल पे, थोड़ा चलते हैं तो वहाँ पे थोड़ा डिस्कशन करेंगे। तो बैक पैनल पे देखिए, इन जनरल तो सेम रहता है हमेशा। तो हम एक ही चैनल को देखेंगे, चैनल A, ये है इनपुट सेक्शन। इसमें आपको XLR भी मिला है और TRS का भी 6.3 mm का भी मिला है। तो ये चला गया। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे EQ प्रोसेसिंग अगर आप ऑन करते हैं, इससे पीछे देख देते हैं स्टेरियो ब्रिज पैरेलल, आप कोई भी मोड पे चला सकते हैं इसको। सपोज आपको आपके हिसाब से आप चला सकते हो, स्टेरियो मोड पे आप चला रहे हैं तो यहाँ पे सपोज आपने EQ प्रोसेसिंग का बास बूस्ट सपोज ऑन कर देते हैं वहाँ पे। तो ये बास बूस्ट आप तब ऑन कर सकते हैं जब आपका ये ऑफ रहेगा। ये आपको चैनल A के लिए, चैनल B के लिए, जब आप ये स्विच को ऑफ रखते हैं तब जाके आप बास बूस्ट ऑन कर सकते हो। इसको छोड़िए, अब थोड़ा इस पॉइंट पे बात करते हैं। तो यहाँ पे आप सबवूफर है, सबवूफर अगर आप सबवूफर इसमें चला रहे हो आउटपुट पे, तो आप इसको सबवूफर पे रखेंगे और उसी हिसाब से फ्रीक्वेंसी सेट करेंगे, है ना। अगर आप जितना कम कर सकते हैं आप चाहे तो सबवूफर में आपको बेस मिलेगी। लो कट मतलब बेस कट, बेस आपको कट कर सकते हैं इसमें। तो जो कि आपकी होती है हाई पास फिल्टर एक होता है जिसमें बेस आपको कट हो जाती है। अब इसमें हाइज आपको आते थे, उसी हिसाब से आप अपना सेटिंग करेंगे हाइज के लिए। तो ये बहुत अच्छा है, एक तरह से क्रॉसओवर का काम कर जाता है यहाँ पे। तो इनबिल्ट क्रॉसओवर है आप बोल सकते हो, और जो कि स्टूडियो मास्टर की बहुत सारे मॉडल पे होता है। और यहाँ पे आउटपुट में आप देख सकते हैं स्पीकर कनेक्टर्स हैं और यहाँ पे बाइंडिंग पोल्स है, ब्रिज के लिए यहाँ पे बाइंडिंग पोल है। और यहाँ पे आप आउटपुट स्पीकर के लिए आपको आउटपुट भी TRS भी दिया गया है, उसका नंबर भी +1 +- सब यहाँ पे। ब्रिज मोड के लिए इसको आप यूज़ कर सकते हो। तो ब्रिज के लिए आपको कैसे स्पीकर को कनेक्ट करना है वो भी आपको बताया दी गई है यहाँ पे। अब चलते हैं हम लोग इसकी पावर जो रेटिंग है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो XJ की 4 ओम पे जो ट्रू पावर है, RMS पावर, इसमें आप चला सकते 2 × 900 वाट। इसका मतलब है आप एक चैनल पे यहाँ पे चैनल A पे आप दे सकते हो 900 वाट, यहाँ पे 900 वाट, यानी 1800 वाट आप दे सकते हो लोड 4 ओम पे। अगर आप 8 ओम पे दे रहे हो तो 600 वाट 600 वाट आप लोड आराम से दे सकते हो। अगर आपको इसको ब्रिज मोड पे चलाना है तो 1800 वाट तक की लोड आप इसमें दे सकते हैं। अगर एक 1500 वाट की बेस है तो इसमें आराम से चल पाएगा। और डैम्पिंग फैक्टर 350:1 है 8 ओम पे। और बाकी सारा चीज़ टेम्परेचर, DC शॉर्ट सर्किट, सारे प्रोटेक्शन यहाँ पे दी गई है। तो ओवरऑल ये अच्छा एम्पलीफायर है, आपके लिए अच्छा रहेगा ये अगर आप इसको लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो सारा चीज़ तो हमने बता दिया है। ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और घंटी वाला बटन ज़रूर दबा दें। और इस वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। और तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, स्वच्छ भारत। और एक चीज़ मैं थोड़ा दिखा देता हूँ, यही है XJ 2600 प्रोफेशनल पावर एम्पलीफायर, देख सकते हैं आप इसको। इसकी फीचर्स यही सब फीचर्स है, EQ प्रोसेसिंग, लो कट, सबवूफर। और इसकी फ्रंट साइड पे जैसे हमने बात किया था कि इसकी फ्रंट साइड पे आपको मिल जाएगी बास्ट बूस्ट की जो इंडिकेशंस, इस साइड पे सारा का सारा है। तो नमस्कार।